हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक। दोस्तों, क्या आपको Realme के एयरबड्स में पेयरिंग इशू आ रहा है या फिर आपके एक साइड से आवाज़ आ रही है या एक एयरबड से आवाज़ नहीं आ रही है? अगर आप इस तरह की इशू फेस कर रहे हैं तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे इन्हें हार्ड रिसेट करना है। हार्ड रिसेट का मतलब है कि बिना किसी सॉफ्टवेयर यूज़ करे हम सिंपली इसे हार्डवेयर बटन्स को यूज करके इसे रिसेट करेंगे ताकि इसकी जो भी पेयरिंग के इश्यूज वगैरह हैं वो हट जाए। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि इसे पेयर कैसे करना है। तो दोस्तों, अपने फ़ोन से पेयर करने के लिए आपको अपना ब्लूटूथ ऑन करना है। यहाँ जाके आप अपना ब्लूटूथ ऑन कर लीजिए। ब्लूटूथ ऑन करने के बाद दोनों एयरबड्स को आप बाहर निकाल कर रख दीजिए। इसके बाद आप अवेलेबल डिवाइसेस में देखिए, यहाँ Realme बड्स Q2 न्यू इसका मॉडल शो हो रहा है। हम इसको टैप करेंगे। इसके बाद ये पूछेगा कि आप इसे पेयर करना चाहते हैं, तो सिंपली हम पेयर पे क्लिक कर देंगे। तो ये देखिए, यहाँ पर हमारे एयरबड्स कनेक्ट हो चुके हैं। हमें बैटरी भी शो हो रही है और यहाँ एक्टिव, इसका मतलब ये पूरी तरह से रेडी है। दोस्तों, अगर आपका एक साइड से आवाज़ आ रही है और एक साइड से आवाज़ नहीं आ रही तो इसके दो रीज़न हो सकते हैं। पहला रीज़न है कि आपके जो कनेक्टर्स हैं, जो चार्जिंग केस होता है, इसके कनेक्टर्स में कोई कचरा है या फिर कोई कनेक्टिविटी इशू है जिसकी वजह से आपका एक साइड का एयरबड चार्ज नहीं हो पा रहा। तो मैं आपको सिंपली सजेस्ट करूंगा कि आप इसे एक साफ कपड़े से सैनिटाइजर में हल्का सा भिगोकर उसे साफ कर लीजिए। इसी तरह से आप अपने एयरबड्स के जो टर्मिनल्स हैं, ये जो मेटल के आपको दिख रहे हैं, इनके साफ कर लीजिए ताकि आपका चार्जिंग से रिलेटेड इशू सॉल्व हो जाए। अब दोस्तों, ये कैसे हम चेक करें कि एक एयरबड मेरा चार्ज हो रहा है या नहीं? तो आपको सिंपली Realme लिंक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने की ज़रूरत है। मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दिया है। तो हम इसे ऑन करेंगे। ऑन करने के बाद आप देखिए कि जैसे ही आप इसे ऑन करेंगे तो आपको यहाँ पर ये जो भी डिवाइसेस से पेयर हैं उनको दिखा देगा। तो आप देखिए कि यहाँ कनेक्टेड 100%। तो इससे आप पता लगा सकते हैं कि आपका जो हेडफोन है वो लेफ्ट वाला और राइट वाला कितने % चार्ज है। यहाँ पर आप कुछ एडिशनल सेटिंग भी चेंज कर सकते हैं, बटन्स की सेटिंग भी चेंज कर सकते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली दोस्तों, यहाँ पर कोई रिसेट का ऑप्शन नहीं आता, तो हमें इसे हार्ड रिसेट ही करना होगा। तो दोस्तों, हार्ड रिसेट के लिए आपको सिंपली एयरबड्स को केस में रखना है और इस तरह से आपको दोनों अपने फिंगर्स से आपको जो टच सेंसर है उनको टैप करके रखना है 10 सेकेंड के लिए। तो दोस्तों, रिसेट करने के बाद आपको अपने दोनों एयरबड्स को बाहर निकाल कर रखना है और अपने फ़ोन में जाकर आपको ब्लूटूथ दोबारा से ऑन करना है और अवेलेबल डिवाइसेस पे टैप कर देना है। तो आप देख सकते हैं कि Realme बड्स Q2 न्यू ये वापस से हमें शो कर रहा है। तो मुझे सिंपली पेयर पे क्लिक करना है और आप देख सकते हैं कि हमारे एयरबड्स वापस से कनेक्ट हो चुके हैं। मैं एक बार आपको Realme लिंक ऐप में भी दिखा देता हूँ। ये देखिए, कनेक्टेड। तो दोस्तों, मेरा वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम फेस हो रही है तो आप कमेंट्स में मुझे पूछ सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह की वीडियो के अपडेट्स तुरंत मिलते रहें। माय नेम इज़ सरस। आई थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।